गिव अ हल्का पुल, दैट वाज परफेक्ट। ओपन पैक में थोड़ा सा डिफरेंट एंगल, डू नॉट डू इट ऑन द लेग दैट इज हैविंग सायटिका। ये ऑपोजिट वाला यानी नॉर्मल जो लेग है उसमें करेंगे। हेलो एवरीवन, आप लोग का आज के वीडियो में स्वागत है। आज हमारे साथ एक पेशेंट आए हुए हैं जिनका स्लिप डिस्क हुआ है। हम उनसे पूछ लेंगे कि ये कैसे हुआ, कब हुआ, और ये भी जान लीजिए उनका आज 5th सेशन है, बट 5th सेशन जो है वो 2 महीना के बीच में हो रहा है। ठीक है, तो डेली नहीं होता है ये ट्रीटमेंट। तो हम अभी पूछ लेते हैं उनका दर्द कैसा है, क्या है। আপনার এটা ঘটনাটা কতদিন ধরে ঘটেছে? 1.5 বছর হতে যাচ্ছে। যখন আমার কাছে এসেছিলেন ফর কনসালটেশন তখন কোথায় ব্যথা ছিল এবং 10-এর মধ্যে কত ব্যথা ছিল? পুরো 10ই ব্যথা ছিল। अच्छा, और কোথায়? কোমর থেকে একবারে বাঁ সাইড পুরো একবারে আঙুল পর্যন্ত পুরো একবারে অসাড় ছিল। अच्छा, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं हमारा पेशेंट, उनका 1.5 साल से ये प्रॉब्लम है, भुगत रहे हैं स्लिप डिस्क का। उनका पेन जब हमसे मिलने के लिए आए थे 2 महीना पहले वो 10 में 10 था, और उनका जो दर्द कमर से पूरा बायां तरफ सायटिका के लिए पूरा पैर तक आता था। तो आज आए हुए हैं तो हम उनसे पूछ लेंगे तो अभी कितना इंटेंसिटी है और कहाँ दर्द है। আপনি যখন আজকে সকালে যখন এলেন তখন কোথায় ব্যথা ছিল আর কতটা ব্যথা ছিল? তখন আমার এইখানে একটু সামান্য ব্যথা ছিল। কত? এখন ওই 10-এর দুই মতন ছিল। तो उनका बेसिकली सिर्फ पैर में इस साइड विच इज बेसिकली कॉमन पेरोनियल नर्व का सुपरफिशियल पेरोनियल ब्रांच में था, और या सुपरफिशियल फिब्युलर नर्व का ब्रांच, तो उसमें 3 था दर्द। तो अभी हम ट्रीटमेंट करके देखेंगे उनका दर्द कैसे निवारण कर सकते हैं यानी, बट उससे पहले MRI एक बार झट से देख लेते हैं। तो आप देख रहे हैं ये MRI में L5-S1 में हल्का सा ये जो डिस्क है वो पीछे निकला हुआ है, और ये जो कॉर्डा इक्वाइना नर्व्स है उसमें थोड़ा सा हल्का से दबा रहा है, इसीलिए उनका सायटिका प्रॉब्लम हो रहा है। तो आज मुझे लग रहा है कि ये बहुत कम हो गया, प्रेशर रिलीव्ड हो गया या डिकम्प्रेस हो गया। तो अभी जितना भी बाकी है एकदम नर्व जो कंप्रेस हो रहा है उसमें हम ध्यान देंगे और उसको बोलेंगे भी आगे झुकना मना है, क्योंकि जितना आगे झुकेंगे ये पीछे जाने का कोशिश करेगा। तो उसको हम बंद या कम करने के लिए उनको सीधा रखने के लिए बोलेंगे स्पाइन को। उनका बायां तरफ जो पेन है अभी तो बहुत कम ही है एकदम, तो हम फिर भी L5-S1 का जो एरिया आप देखें MRI में, और पायरिफॉर्मिस जो एरिया है ग्लूटियस मैक्सिमस के नीचे, वो एरिया को हम थोड़ा सा रिलीज कर लेंगे पहले। फिर दूसरा है कॉमन पेरोनियल नर्व, वो थोड़ा साइड से जाती है, तो वही हम थोड़ा सा रिलीज करने का कोशिश कर रहे हैं, जहाँ पे उनका 3 आउट ऑफ 10 दर्द अभी भी है। हम अभी कायरोप्रैक्टिक ड्रॉप टेबल यूज़ कर रहे हैं ताकि ये L5-S1 का जो डिस्क है वो थोड़ा सा नीचे की तरफ गाइड करने के लिए हम वो कोशिश कर रहे हैं। कुछ और कपल मोर टाइम्स बस। और 1-2 बार करेंगे, दैट शुड बी फाइन। लास्ट। अभी थोड़ा सा हम डिफरेंट टेक्निक यूज करेंगे। पायरिफॉर्मिस जो मसल है वो हाइपर सेंसिटिव हो जाता है यानी क्रैम्पिंग आता है, तो लेट्स ट्राई इट आउट टू रिलीव दैट स्पैज़म। ऑल राइट, तो हम अभी न्यूरल हाइपर सेंसिटिविटी है तो उसको डिसेंसिटाइजेशन कर रहे हैं। फर्स्ट पैसिव मोशन एंड देन वी विल डू अ लिटिल बिट ऑफ एक्टिव वन आल्सो, बिकॉज जितना एक्टिव करेंगे वो खुद से वो ब्रेन में रजिस्टर होता है ज़्यादा, और उसमें ज़्यादा हमको फ़ायदा मिलता है। पाटाके अप एंड डाउन करबें। Deeper pressure on the peroneal nerve to release fascial structures and soft tissues जिस टनल थ्रू नर्व जाती है
वो टनल को हम मोबिलाइज कर रहे हैं फ्रॉम फिबुलर हेड से धीरे धीरे नीचे आके रफली 2 inches above lateral malleoli तक गिव अ हल्का पुल. That was perfect. ओपन पैक में थोड़ा सा डिफरेंट एंगल. Lovely. Using the fibular head to mobilize the tibiofibular joint. I don't think you heard that, but there was a very minute and faint click हुआ. And since most nerves ends at the toes, तो उसमें टोज में थोड़ा सा ट्रैक्शन दे के जो गैसेस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड जो नाइट्रोजन बेस्ड गैसेस जो होता है जॉइंट में, वो निकलने के बाद थोड़ा सा आराम महसूस होता है. एंड दिस इज मोर फॉर रिलीफ, नॉट फॉर रेमेडी. परफेक्ट. ऑलराइट. Increasing mobility of the sacroiliac joint because pyriformis tight हो जाता है, and जब टाइट होगा pyriformis मसल तो उसमें मोबिलिटी कम हो जाएगा. जितना मोबिलिटी कम होगा मसल एक्टिविटी कम हो जाता है, and because of that it will contract and become spasmodic. So this is a little bit of a different technique. I usually use this ये चीज़ in arthritics of the knee, but in some cases I also do it in sciatica और या nerve root radiation. इसमें I try to decompress the knee joint क्योंकि उनका इस तरफ पेरोनियल नर्व या फिबुलर नर्व में थोड़ा सा दर्द है. This decompression might help her to loosen the nerves at the fibular head. तो करते हैं. और एक बार एट डिफरेंट एंगल. आई थिंक वी आर गुड विद दिस. तो हम दर्शकों ट्रीटमेंट का एंड में पहुंच गए. हम उनसे पूछ लेंगे अभी कुछ प्रॉब्लम साइन एंड सिम्पटम्स है या नहीं. আপনার কি কিছু আর অসুবিধা, কিছু ব্যথা কিছু মনে হচ্ছে বা অনুভব হচ্ছে এখন? না, এখন আমার কোনো ব্যথা কোনো অনুভব কিছু নেই. তো अभी उनका कोई भी दर्द नहीं है. तो 10 এখন কত বলবেন? আছে 3 থেকে এখন 0. तो उनका अभी 0 पेन है. तो हम अभी थोड़ा सा उनका न्यूरल फ्लॉसिंग एक एक्सरसाइज होता है, ये आप दर्शकों देख लीजिए. जिनका भी ये प्रॉब्लम है साइटिका का, तो ये आप सेल्फ ट्रीटमेंट, ये एक्सरसाइज एक्चुअली है नहीं. सो ये सेल्फ ट्रीटमेंट आप भी कर सकते हैं. तो क्या करेंगे देख लीजिए अभी. तो আপনিও আমার সঙ্গে করবেন. आगे যেটা করতে হবে, ये आप जान लीजिए जिस पैर में दर्द है उनका बायां पैर में साइटिका है, तो ऑपोजिट वाला लेग में ये एक्सरसाइज करना है. मान लीजिए बायां पैर में अगर मेरा साइटिका है तो ये दाहिना पैर सीधा रख के सर और पैर को एक साथ ऊपर नीचे करेंगे. एक साथ, ठीक है. दोनों हाथ देखिए, ऊपर नीचे 20 बार करने के बाद 30 सेकेंड्स का रेस्ट दीजिए और 20 बार कीजिए, ठीक है. बट घुटना सीधा रहेगा एट ऑल टाइम्स. तो ये आप एक सेट करेंगे सुबह, फिर दोपहर को, फिर शाम को और रात को, यानी 20 बार 30 सेकेंड्स रेस्ट, 20 बार दिन में 4 दफा. लास्ट थिंग, डू नॉट डू इट ऑन द लेग दैट इज हैविंग साइटिका. ये ऑपोजिट वाला यानी नॉर्मल जो लेग है उसमें करेंगे. और जिनका दोनों तरफ साइटिका है तो वो क्या करेंगे, वो ये एक्सरसाइज नहीं करेंगे, क्योंकि फिर एक हेल्थ के प्रोफेशनल हेल्थ केयर प्रोवाइडर के पास जाके एक उनसे सलाह परामर्श ले लेंगे, ठीक है. अंटिल नेक्स्ट टाइम, थैंक यू फॉर वॉचिंग. अलविदा.